ये प्यारी सी छोटी सी एक चिड़िया मुझे मिली है, गौरैया। देख सकते हैं इसको चोट लगी है, ये नीचे गिरी थी और इसको कुछ कुत्ते मार रहे थे। मैंने कुत्तों को भगाया, इसके शायद पैर में चोट लग गई है, ये उड़ नहीं पा रही है, इसकी हालत बहुत गंभीर है। मैं इसको पकड़ के लाया हूँ अपने पास, इसकी देख रहा हूँ। बस मेरी यही दुआ है कि ये जल्दी ठीक हो जाए, और मैं आप सबसे भी यही चाहता हूँ कि इस चिड़िया के लिए दुआ करना कि ये ठीक हो जाए जल्दी। इसकी पूरी देखभाल मैं कर रहा हूँ अब।